खर्राटे लेना मजाक नहीं, ये खतरे का संकेत भी हो सकता है। अगर आपको रात में तेज खर्राटे आते हैं, नींद के दौरान सांस रुकती है और सुबह उठते ही थकान महसूस होती है, तो यह स्लीप एपनिया हो सकता है। यह समस्या सिर्फ नींद खराब नहीं करती, बल्कि हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा बढ़ा सकती है। स्लीप स्टडी टेस्ट से इसकी पुष्टि होती है और सही इलाज से इसे नियंत्रित किया जा सकता है। नींद को हल्के में मत लीजिए। सोहम हॉस्पिटल में स्लीप मूल्यांकन कराएं।